खा के कह रहा हूँ सेठ जी, तालियां बजा दो, जोर से सेठ जी को बता रहे हैं, कसम खा के कह रही हूँ हुई है। सादा भाई ने इतना बढ़िया प्रोग्राम कराया, तालियां बजा दो जोरदार, वरना एक के जोर से छीन लूंगा। अब मजाक कर रहा हूँ, पहले बात कर रहा हूँ, कौन भाभी जी को अगर उनको चाहिए जाएगा। अरे भाई लंदन में टैक्सी चलाएगा और ये क्या इलेक्शन है, लंदन में पड़ रही है बर्फबारी और हमारे बीच में महान हस्ती आ रही है सुरा भाई और हमारे बॉलीवुड एक्टर अली खान सर। तालियां बजाएं जोरदार, तो लोग भी आपकी वहां। अब देखिए मैं आपके बीच में यहाँ पे ट्रेन वॉइस चलाने वाला हूँ, आपको लगेगा कि वाकई में आप लोग ट्रेन में बैठे हैं। सर सुनिएगा सर प्लीज, देखिए आपको बहुत आनंद आएगा और आपको लगेगा, देखिए जो मैं आपके सामने ट्रेन वॉइस प्रेजेंट करने जा रहा हूँ, ये माता सरस्वती की कृपा है। मैं कैसे निकालता मुझे खुद नहीं पता, और आप सबको डर लगेगा कि वाकई में आप लोग ट्रेन में बैठे हैं। देखिए ट्रेन प्लेटफॉर्म पे खड़ी है और डीजल इंजन का मूवमेंट कर रहा है, सुनिएगा। मैं चाहूंगा थोड़ा हट जाइए प्लीज, यहाँ पे ट्रेन आ रही हो जाओगे आप लोग, मेरे कहने पे नहीं बनी। सिग्नल डाउन हुआ और ड्राइवर ने हॉर्न दिया, किस प्रकार से देखिए। अब आपको लगे कि वाकई में ट्रेन चल रही है, मैं आपसे नहीं कहूंगा कि आप पहले क्लैपिंग करें, पर लगे वाकई में ट्रेन चल रही है और आप घूमने जा रहे हैं, देखिएगा। और जो ट्रेन है ये सदा भाई की ट्रेन है, ठीक है, ये एक्सप्रेस गाड़ी है, सदा बाबा जी की ट्रेन है स्पेशल। किस प्रकार से ये ट्रेन में बैठकर वोटिंग के लिए जाएंगे, देखिए किस प्रकार से। ट्रेन चली प्लेटफॉर्म से अपने अंदाज में। ट्रैक चेंज होते हैं, जब ट्रैक चेंज हो जाते हैं, मैं चाहूंगा सर आप स्टेज पे आ जाए। हमारे सदा भाई ट्रेन में बैठ चुके हैं और किस प्रकार से ट्रेन रोटेट करने जा रही है। अब देखिए ट्रेन ट्रैक चेंज हो रहे हैं, मैं कसम खा के कह रहा हूं भैया आप लोग हट जाओ, वरना आपको उड़ के छीन दूंगा, मैं बता रहा हूं। अब देखिए ट्रेन कैसे स्पीड पकड़ रही है। अब ट्रेन मेन लाइन पे जब ट्रैक चेंज होते हैं तो क्या वॉइस इफेक्ट होता है, देखिए। जैसे भैया जी रामपुर से निकलते हैं ना, तो रामपुर के आगे गंगा जी का पुल बनता है, ब्रिज, उस ब्रिज पे आवाज कैसे होती है और वॉइस तक चेंज हो जाता है, ब्रिज के ऊपर कैसे ट्रेन गुजरती है, देखिए ब्रिज आया और ट्रेन गुजरी। अब ट्रेन फुल स्पीड पकड़ रही है, देखिए। ट्रेन में बैठे हुए हैं। अब देखिए ट्रेन आगे बढ़ती है तो बड़ा ब्रिज आता है, मुरादाबाद पहुंच गए, मुरादाबाद में कंधर का ब्रिज, नाम उनका जी का, कंधर में कैसे आवाज होगी। पहुंच गए दिल्ली यमुना जी का ब्रिज पे, उसकी आवाज डिफरेंट है, बिल्कुल चेंज आवाज है। यमुना जी के ऊपर कैसे आवाज होती है। अब दो ट्रेन आपस में क्रॉस करूंगा, एक आ रही है संजीव एक्सप्रेस और दूसरी राजधानी सुपरफास्ट। दोनों ट्रेन कैसे गुजरती है वो देखिएगा। और मेरा YouTube चैनल भी है आशीष ट्रेन मैन के नाम से, इसमें 54 मिलियन व्यूज गए थे ट्रेन की वॉइस पे, लोगों का प्यार मिला था, तो आप लोग YouTube के माध्यम से भी देख सकते हैं। अब ट्रेन दो आपस में क्रॉस कर रही है
एक आ रही है संजीव एक्सप्रेस और दूसरी राजधानी सुपरफास्ट रोड ट्रेन कैसे गुजरेगी देखिए। बिना टिकट के आपको यात्रा करा दी। अब देखिए आगे बढ़े, अगर आपको लगे कि वाकई में हेलीकॉप्टर गुजरा तो ताली बजाएगा, लगे आपको रेडियंस पार्क के ऊपर से हेलीकॉप्टर गुजरा इस होटल के ऊपर से तो ताली बजाइएगा। देखिए ट्रेन तो धीरे चलती है, हेलीकॉप्टर बड़ी तेज गति से चलता है। अभी हमारे अली खान सर, मैं फ्लाइट से आए सर मैं आपको हेलीकॉप्टर से बॉम्बे भेज रहा हूँ। हेलो सर, अली खान सर, एक सेकंड, हेलो एक्सक्यूज मी प्लीज सर, वो काय होते हैं आपको हेलीकॉप्टर से बॉम्बे क्या है, भेज तो रहा हूँ। दिल्ली आगे छोड़ना है और जी हेलीकॉप्टर से सर देखिए बॉम्बे कैसे जाएंगे। देखिए ट्रेन जब चलती है तो हेलीकॉप्टर वापस हवा में बवंडर होता है, तो कैसे हेलीकॉप्टर जाता देखिएगा, हेलीकॉप्टर कैसा आएगा। इधर को था रजी भैया और जब हम लोग जनरेटर में स्टार्ट करते हैं तो जनरेटर में ये रहा कि इंजन जो है तेल छोड़ता है, झटके लेके बंद हो जाता है। वो हुआ इसके होगी जनरेटर की आवाज देखिए। आपका आशीर्वाद होते ऐसे ही बना रहे।